क्या आपके किचन में अभी भी मसाले पीसना झंझट लगता है? समय भी जाता है और मेहनत भी। अब लाएं स्मार्ट समाधान, गैजेट्स वाला इलेक्ट्रिक स्पाइस ग्राइंडर। इसके पावरफुल मोटर से कुछ ही सेकंड में सूखी मिर्च, जीरा, कॉफी बीन्स सब बन जाए बारीक पाउडर। मजबूत स्टेनलेस स्टील बॉडी, ड्यूरेबल और लॉन्ग लास्टिंग, और इस्तेमाल करना बेहद आसान। छोटा कॉम्पैक्ट डिजाइन, हर किचन के लिए परफेक्ट। तो देर किस बात की, आज ही आइए गैजेट्स वाला पर, सुंदियापारा जगड्डल। कॉल करें 9477579398 और 9062178351। गैजेट्स वाला, स्मार्ट गैजेट्स, स्मार्ट लाइफ।